आप देख रहे हैं द न्यूज इंडिया। आपका स्वागत है। चलिए देख लेते हैं बिहार से जुड़ी हुई इस खास खबर को। आज शहर के कन्हौली स्थित बीएमपी 6 पहुंचे एडीजी अमित कुमार। उन्होंने दंगा विरोधी वाहिनी टीम का परीक्षण किया। इस दौरान पत्रकारों से उनकी बातचीत हुई। आइए देखते हैं एडीजी अमित कुमार ने क्या जानकारी दी। देखिए, राज्य सरकार ने पूरे बिहार में सभी थानों में विधि व्यवस्था और अनुसंधान का कार्य अलग अलग कर दिया है और इसी प्रोसेस में 3 बटालियन जो बीएमपी की है उसे दंगा निरोधी बटालियन के रूप में विकसित किया जाना है। इसके लिए रैपिड एक्शन फोर्स को टेम्पलेट बनाया गया है। एक बटालियन उनमें से बीएमपी 6 भी है। बीएमपी 6 मेन ट्रेनिंग बटालियन भी होगी। ये ट्रेनिंग लोकेशन भी होगा राज्य के सभी एंटी राइट फोर्सेस के लिए। ये प्रोसेस यहाँ पहले से प्रारंभ हो चुका है, जैसा कि आप सब देख रहे हैं। 2 कंपनी की ट्रेनिंग पूरी भी हो गई है। एक कंपनी को सभी इक्विपमेंट भी दे दिए गए हैं और वो लगभग रेडीनेस की हालत में है। इसी को रिव्यू करने के लिए और फर्दर प्रोग्रेस किस लाइन पे होना है, इसके बारे में पदाधिकारियों से और जवानों से चर्चा करने के लिए ये आज मेरा यहाँ आना हुआ था और स्थिति काफ़ी अच्छी लग रही है, बहुत सकारात्मक है। उम्मीद से बेहतर प्रगति हुई है इस दिशा में और 31 दिसंबर का डेडलाइन है फर्स्ट फेज़ के डेवलपमेंट के लिए। तो उस दिन तक लगता है कि 4 कंपनी इस बटालियन की तैयार हो जाएगी और हम सब लोग इसको डिप्लॉय कर पाएंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट फेस्टिवल सीज़न आना शुरू होता है रामनवमी से या होली से, उस वक्त तक तीनों बटालियन बीएमपी 6, बीएमपी 7 जो कटिहार में है और महिला बटालियन जो सासाराम में है, वो तीनों बटालियन पूरी तरह से तैयार रहेगी, इक्विप्ड, ट्रेंड विथ ऑल मैन पावर्स। तो ये देख करके काफ़ी स्थिति संतोषजनक लगी।